अविनाश जी आपके लिए शायरी है। चाहो तो नाम लिख दूं उसका अपनी हर शायरी के साथ। अविनाश जी कि चाहो तो नाम लिख दूं आपका हर अपनी शायरी के साथ, लेकिन फिर सोचता हूँ कि बहुत प्यारे हैं मेरे जान, कि बहुत प्यारे हैं मेरे जान, कहीं बदनाम न हो जाए मेरे कारण, बदनाम न हो जाए मेरे कारण। आई लव यू अविनाश जी, हम आपसे बहुत प्यार करते हैं जी। आई रियली आई लव यू माई स्वीट हार्ट, मेरे बापू।